गुजरात में एक चोर एक ट्रैक्टर चुराने के लिए एक दुकान में घुसा। उसने ट्रैक्टर स्टार्ट कर दिया पर उसका एक पैर ट्रैक्टर के पहिए के नीचे आ गया और फिर वो पूरा ही ट्रैक्टर के नीचे आ गया। पर इसके बाद भी वो उठा और ट्रैक्टर को ले जाने लगा। पर 5 दिन बाद ट्रैक्टर मिल गया और उस चोर को ससुराल भेज दिया गया। एक परिवार डिज्नीलैंड घूमने के लिए निकला, जिसके लिए उन्होंने एक गाड़ी किराए पे ली। रास्ते में उन्होंने ढेर सारा खाना खरीदा पर उन्होंने खाना गाड़ी में ही छोड़ दिया। फिर 10 दिन तक उन्होंने खूब मजे किए। जब वो वापस गाड़ी में लौटे तो वो हैरान रह गए। उनकी पूरी गाड़ी में चींटियां भरी हुई थी जो उनके छोड़े हुए खाने को खा रही थी और उन्हें उसी दिन गाड़ी वापस भी करनी थी। उन्होंने काफी देर वैक्यूम क्लीनर से साफ सफाई की पर कोई फायदा नहीं हुआ। फिर वो गाड़ी वापस करने गए। वहाँ जाकर उस आदमी ने देखा कि एक औरत वहाँ के कर्मचारी से लड़ाई कर रही है क्योंकि उसे गाड़ी चाहिए, पर उस टाइम उनके पास कोई गाड़ी नहीं थी। तो वो आदमी गया और वो गाड़ी की चाबी उस औरत को दिखाने लगा। कर्मचारी ने कहा कि गाड़ी की साफ सफाई करनी होगी, पर वो औरत चाबी छीनकर वहाँ से चली गई। फिर कुछ देर बाद उस औरत को समझ आया कि गाड़ी में ढेर सारी